जैसलमेर राजस्थान में प्रकृति का एक नया रूप देखने के लिए मिला, चमत्कार देखने के लिए मिला। वहां पर किसान ने एक अपने खेत में बोरिंग करवाया। बोरिंग करवाने के तुरंत बाद प्रशासन को वहां पर अलर्ट जारी करना पड़ गया। आप देख सकते हैं उस बोरिंग का पानी जो चारों तरफ कई किलोमीटर के दायरे में फैल गया है। आप देख सकते हैं जहां पर राजस्थान में एक एक बूंद के लिए लोग तरसते थे, वहां पर चारों तरफ पानी पानी हो गया है। लेकिन कई घंटों की मशक्कत के बाद इस पर काबू पा लिया गया है।